मैं डॉक्टर ओपी सिंह बक्सर बिहार से। दोस्तों, इस संजीवनी हर्बल इंडिया के चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज बात करते हैं सूखी एवं बलगम युक्त खांसी की। इसके लिए मेरे पास एक कफ सिरप है, इसकी चर्चा करूंगा क्योंकि मैं पेशे से डॉक्टर हूं। इस कफ सिरप को मैं सैकड़ों रोगियों पर उपयोग किया, मुझे ज़बरदस्त लाभ मिला। सोचा कि क्यों न इस बात को आप लोगों से शेयर करूं। दोस्तों, हमें जुकाम हो, सूखी खांसी हो या बलगम युक्त खांसी हो, बार बार छींक आ रहा हो या फेफड़े में कफ जमा हो गया हो जो नल निकल रहा हो, नल निकलने के एवज में ही बार बार खांसी आती है, इस सारी परेशानियों में अगर हम इस कफ सिरप को एक कप गुनगुने पानी के साथ उसमें घोल के एक ढक्कन सुबह, एक ढक्कन दोपहर, एक ढक्कन शाम में अगर प्रयोग करते हैं तो ज़बरदस्त लाभ मिलता है। चूँकि मैं अपना अनुभव शेयर कर रहा हूँ आप लोगों से, क्योंकि मैं इसका प्रयोग किया हूँ। कई सारे पेशेंट को तो जो नई नई खांसी होती है उसमें 2 4 5 घंटे अर्थात 12 घंटे, किसी को 24 घंटे में ही ज़बरदस्त राहत मिलती है। किसी किसी को जो पुरानी खांसी हो उसके लिए हमें 1 2 हफ्ता इस कफ सिरप का सेवन करना पड़ता है। तो इसी के साथ मैं इस मैं अपने विचार को बंद करता हूँ, वाणी को बंद करता हूँ। फिर अगले एपिसोड में अगले अनुभव के साथ। थैंक यू दोस्तों।